अरे वाह दोस्तों, मेरे पास दो दो पेन ड्राइव एक मेमोरी कार्ड भी है। लेकिन इसमें से चलती सिर्फ एक ही है, तो इन दो का क्या करें? इसे फेंक दें? नहीं, आज हम जानेंगे कैसे अपने खराब पेन ड्राइव मेमोरी कार्ड को ठीक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको मेरे साथ बने रहना होगा वीडियो के अंत तक, और मैं आपके साथ 3 मेथड शेयर करूंगा। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आप ही के चैनल टेक्स ऑसम के एपिसोड नंबर 5 के। अब चलना पड़ेगा हमारी कंप्यूटर की क्लोजअप स्क्रीन के ऊपर, तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। हमें यहाँ पर माई कंप्यूटर में जाना है, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे पेन ड्राइव लगाई है अभी, और मेरी यहाँ पे 3 ड्राइव्स बन गई हैं। पेन ड्राइव की ड्राइव्स 3 बन गई हैं, और ये जो मेरी HP की पेन ड्राइव है ये 8 GB की है। लेकिन यहाँ पे देखो जो एलोकेशन है ये गलत शो कर रहा है। यहाँ पे इसने इसकी 3 इसके कंपोनेंट्स बना दिए हैं, 3 इसकी ड्राइव्स बना दी हैं डिफरेंट, लेकिन ये एक ही ड्राइव होनी चाहिए। और जब मैं इसके अंदर कोई डाटा कॉपी कर रहा हूँ, ना तो ये डाटा कॉपी कर रहा है और ना ही ये प्रॉपरली, अगर मैं इसको देखो फॉर्मेट करता हूँ, इसको मैं फॉर्मेट कर देता हूँ यहाँ से, तो ये तो फॉर्मेट तो ये हो गया। अब ये यहाँ पे 1 GB का रह गया, और इसको भी मैं फॉर्मेट कर देता हूँ। ये भी फॉर्मेट हो चुका है, और इसको भी मैं फॉर्मेट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये फॉर्मेट तो हो चुका है, लेकिन यहाँ पर जो ड्राइव्स हैं, इसकी जो 3 ड्राइव्स बन चुकी हैं, ये मर्ज नहीं हुई है, एक नहीं बनी। तो फ्रेंड्स इसको मर्ज करने के 2 वेज़ हैं। मैं आपको पहला वे बता देता हूँ। पहला जो वे है वो एक सॉफ्टवेयर के थ्रू है, और जो दूसरा वे है वो हम कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू भी कर सकते हैं। तो हम पहला वे देख लेते हैं पहले। तो उसके लिए हमारे पास एक सॉफ्टवेयर है, मैंने इसको बाय किया हुआ है, और मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। और ये मेरे पास टेक्नीशियन एडिशन का मेरे पास सॉफ्टवेयर पड़ा है। और आपको इसको यहाँ पर जब कनेक्ट आप कर दोगे, तो यहाँ पे ये आप मेरी हार्ड डिस्क शो कर रहा है, और ये मेरी पेन ड्राइव शो कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे यहाँ पे 3 ड्राइव्स इसकी डिफरेंट बन चुकी हैं, जबकि ये एक ही होनी चाहिए। तो मुझे यहाँ पे क्लिक करके इसको डिलीट कर लेना है, और वैसे ही इसको भी डिलीट कर लेना है, और इसको भी हमें डिलीट कर लेना है। और यहाँ पे फ्रेंड्स ये एक बन चुकी है, लेकिन अभी इसको हमें फाइनल ऑपरेशन यहाँ पे परफॉर्म करना है। हम यहाँ पे एग्जीक्यूट कराना है इसको, अप्लाई। तो फ्रेंड्स ये यहाँ पे फिनिश हो गया, और ये अब अनएलोकेटेड बन चुका है। मींस यहाँ पे माई कंप्यूटर के अंदर हमें कोई भी ड्राइव इसकी शो नहीं करेगी, और यहाँ पे पेन ड्राइव आपको ये देखो यहाँ पे इस तरह से शो करेगी। तो उसके लिए हम इसको एलोकेट करेंगे। आपको राइट क्लिक कर लेना है, और यहाँ पे क्रिएट करना है, और ओके कर देना है। और यहाँ पे फाइल सिस्टम आप जो भी रखना चाहते हैं, मैं FAT32 रखना चाहता हूँ, तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं ओके, और यहाँ पे एग्जीक्यूट। तो फ्रेंड्स ये थोड़ा सा टाइम ले सकता है, और फ्रेंड्स ये इसने इसको एग्जीक्यूट कर दिया है, और यहाँ पर हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया। और ये जो हमारी पेन ड्राइव है, ये दोबारा से 8 GB की हमारी बन चुकी है। वो मेथड 1 की तरह ही है। अगर आप सॉफ्टवेयर का यूज़ नहीं करना चाहते, वैसे तो सॉफ्टवेयर के अंदर काफ़ी सारे ऑपरेशंस हमें अवेलेबल होते हैं, लेकिन अगर आपके पास ये सॉफ्टवेयर नहीं है, तो आप एक दूसरे मेथड से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको माई कंप्यूटर में जाना है, और यहाँ पे मैनेज में जाना है आपको। मैनेज में जाने के बाद डिस्क मैनेजमेंट, और यहाँ पे भी फ्रेंड्स जो हमें वहाँ पे यूज़र इंटरफेस शो किया था मेथड 1 के अंदर, यहाँ पे भी आपको 3 ड्राइव्स शो कर सकती हैं। तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करके आप सबको डिलीट कर सकते हैं, और उसके बाद एलोकेट करवा सकते हैं। तो वो सेम प्रोसेस जैसे यहाँ पे अनएलोकेटेड शो कर रहा है, तो मैं यहाँ पे न्यू सिंपल वॉल्यूम जैसे मैं कर पाऊँगा। तो आप यहाँ पे बारी बारी तीनों ड्राइव्स को डिलीट कर लें, ऐसे राइट क्लिक करके आप डिलीट वॉल्यूम कर लें, और वो जब एक बन जाएगी तो यहाँ पे अनएलोकेटेड आ जाएगा। तो अनएलोकेटेड जैसे यहाँ पर शो कर रहा है, तो अनएलोकेटेड को आपको राइट क्लिक करके न्यू वॉल्यूम सिंपल वॉल्यूम पे क्लिक करके नेक्स्ट स्टेप कॉन्फ़िगर कर लेना, और आपकी जो वो ड्राइव है जो मेथड 1 के अंदर हमें एक बन के मिली है, वही चीज़ आप यहाँ इस प्रोसेस के अंदर भी कर सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स अब चलते हैं मेथड 3 की और थर्ड स्टेप के अंदर हम सीखेंगे कि पेन ड्राइव यहाँ की कोई भी आपकी डिस्क हो, आप उसको किस तरह से फॉर्मेट कर सकते हैं। और थर्ड केस के अंदर हमारे पास हो सकता है कि इस तरह से हमारी जो ड्राइव हो शो ही ना कर रही हो। तो आपको आप जब भी आप उसको फॉर्मेट करते हैं, तो कुछ इस तरह से आपको एरर मैसेज वो दे सकता है, विंडोज़ वॉज अनेबल टू कंप्लीट द फॉर्मेट। इस तरह से जब भी मैसेज आता है तो आप थर्ड स्टेप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें जाना पड़ेगा विंडो आर फॉर रन CMD
CMD के अंदर आपको टाइप करना है डिस्क पार्ट, एंटर, यस। और यहाँ पर आपको टाइप करना है लिस्ट डिस्क। अगर आप ये कमांड्स चाहते हैं तो मैं इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप उसको फॉलो कर लें। और यहाँ पर फ्रेंड्स 2 ड्राइव्स आ चुकी हैं। ये जो पहली ड्राइव है ये मेरी हार्ड डिस्क है, और ये दूसरी जो ड्राइव है ये मेरी USB ड्राइव है। तो मुझे इसको सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पे मैं टाइप करूँगा सेलेक्ट डिस्क 1, और सेलेक्ट डिस्क 1। यहाँ तक आपको जो प्रोसेस है काफ़ी ध्यान से फ्रेंड्स आपको करना है। और इसके बाद आपको टाइप करना है क्लीन, आपको इसको क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी, आपको प्राइमरी पार्टीशन क्रिएट करनी है। पार्टीशन जब यहाँ पर आपको ये मैसेज आ जाता है सक्सीड का, तो इसके बाद आपको यहाँ पर असाइन कर लेना है। असाइन मतलब इसका जो लेबल होता है उसको असाइन करना ज़रूरी है। लेकिन इस स्टेप से पहले हमें फॉर्मेट भी करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे फॉर्मेट कर रहा हूँ। फॉर्मेट fs फाइल सिस्टम इक्वल टू NTFS। मैं यहाँ पे कमांड गलत लगा दी है, फॉर्मेट fs इक्वल टू NTFS। तो फ्रेंड्स इसका जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है, और ये थोड़ा टाइम आपका ले सकता है। फ्रेंड्स ये हमारा 100% कंप्लीट हो चुका है, और इसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है असाइन। और असाइन करने के बाद फ्रेंड्स हमारा ये जो प्रोसेस है वो 100% कंप्लीट हो चुका है। और अब हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मेरी USB ड्राइव यहाँ पे सही होगी। आप यहाँ पे दोबारा इसको चेक करने के लिए फॉर्मेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल सही हो चुकी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, और अगर आपको कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में उसका कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई आपको जरूर करूँगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। तब तक के लिए बाय बाय।